हेलो भाइयों, मैं विशु खोकर और आपका स्वागत है एक नई वीडियो के साथ। तो भाइयों, जैसा कि आप मेरे पीछे खड़ा देख रहे होंगे, हमारा स्वराज 724 ट्रैक्टर। जी हाँ, इस पर आज बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो आने वाली है। मेरे एक भाई की कमेंट भी आई थी कि अपने ट्रैक्टर को आप वीडियो में तो बहुत दिखाते हो, बट आपकी ट्रैक्टर की आवाज़ बहुत अच्छी है, तो आप इसकी एक इस पर प्रॉपर वीडियो बनाओ, डेडिकेटेड वीडियो। रुक जा, तू तिरछा कर रहा मोबाइल को, ऐसा रख, रुक जा, ऐसा। तो मेरे भाई कमेंट आई थी अपने ट्रैक्टर पर डेडिकेटेड वीडियो बनाओ, इसकी आवाज़ चेक कराओ हमें पूरी, मतलब पहले गियर में, दूसरे में और नॉर्मल हाई आरपीएम पे, नॉर्मल में। तो भाइयों, आपके लिए, हमारे सब्सक्राइबर के लिए तो जान भी हाजिर है। तो भाइयों, आपके लिए ही है सब कुछ, तो आपको दिखाते हैं। इस वीडियो में यही होने वाला है, ट्रैक्टर की आपको आवाज़ सुनाएंगे कि हमारे स्वराज 724 की साउंड कैसी है। और आपने वैसे तो थोड़ी बहुत वीडियो में सुन भी रखी होगी, बट भाइयों जो आपको आज हम पूरा बताएंगे वो इसी वीडियो में होने वाला है। यह वीडियो आपके लिए बहुत इंटरेस्टेड होगी और आपको मज़ा आएगा लास्ट में। सो फ्रेंड्स, देखिए, तो दिखाते हैं आपको। तो बेटा दो मोबाइल, एक मिनट। तो भाइयों, आपको सुनाने वाले हैं अपने ट्रैक्टर की साउंड। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। आपको वीडियो कैसी लग रही है अब तक आप कमेंट में बता सकते हैं। तो करते हैं। तो बेटा, आवाज़ सुनेगा ट्रैक्टर की? अच्छा, उतर जाओ, तुझको आवाज़ सुनाते हैं, तुझको मज़ा आ जाएगा पूरा आवाज़ सुन के ट्रैक्टर की। तो भाइयों, ज़्यादा देरी ना करते हुए ट्रैक्टर की साउंड सुनाते हैं आपको। करते हैं स्टार्ट, मारते हैं सेल्फ। उससे पहले दिखा देते हैं इसमें कैसी मिलती है चाबी। तो देख सकते हैं फ्रेंड, यूनो मिंडा का लोग है इसमें। ये फोकस कर ले मेरे भाई, देखो। लगाते हैं चाबी को ऐसे और करते हैं ऑन, भगवान का नाम लेके जय बोले। तो भाइयों, आपने देखा कैसी आवाज़ आई साइलेंसर से। फुल आरपीएम पे। तो देखा, अब आपको और दिखाते हैं एक बार चलते हुए कि बेटा आ जाए एक बार वहाँ से दिखाना। वहाँ आपका पूरी आवाज़ सुनाएंगे, पहले गियर में, दूसरे में, उधर से घुमा कर लाऊंगा मैं। तो बेटा पूरा ट्रैक्टर आना दिए, ठीक है? पूरा ट्रैक्टर आना चाह फ्रेम में मोबाइल के, दूर तक बना वीडियो, दूर तक। हाँ, तो करते हैं वीडियो स्टार्ट। फर्स्ट गियर में गियर दूसरा लगाते हैं। आजा बेटा। जो अब तक मैंने आपको दिखाया वो दिखाया इसकी नॉर्मल रेस में। लो, अब दिखाते हैं हाई में। तो करते हैं हाई। तो बेटा पकड़ ले, अब हाई स्पीड में दिखाएंगे आवाज़ इसकी फुल आरपीएम पर। दूर जाकर बना वीडियो। चाहिए इधर जाऊँगा। तो भाइयों, आपने देखा और आपको आगे भी दिखाएंगे। आजा ट्रैक्टर पर, बच्चा को बैठा लेता हूँ। तो बेटा आजा, आराम से चढ़ना।
ये मेरे अंकल का लड़का है। फ्यूचर में इन सबका चैनल खुलवा दूंगा मैं, जो आपकी मेरे पे सपोर्ट रही। देखना विदाउट रेस। तो आप देख सकते हैं मजा आ रहा है, मजा आ रहा है बेटा। आवाज कैसी लगी? बढ़िया लगी। धुआं देखेगा ट्रैक्टर का, अब देखना। अब भाई घर के तरफ को चलते हैं। अब घर की तरफ मोड़ लेते हैं ट्रैक्टर को, ज़्यादा देरी ना करते हुए। आ गए हैं घर। तो भाई घर तो आ गए हैं, और आपको वीडियो कैसी लगी आप कमेंट में बता सकते हैं। कर देते हैं खड़ा। तो बेटा मज़ा आ गया वीडियो में, अब कर देते हैं एक बार खड़ा। आपको बंद करके ही मिलते हैं ट्रैक्टर को। रुक जा, हाँ नीचे चल। तो बेटा मज़ा आया? इधर सुन, ट्रैक्टर की आवाज़ सुन के मज़ा आया और वीडियो में मज़ा आया? इधर से ऐसा बाबा, बस मज़ा आया पूरा। वो ट्रैक्टर की आवाज़ कैसी लगी? बढ़िया। हैं? बढ़िया। तेज बोल। बढ़िया। हाँ ऐसा बोल। क्या कर रहा? तेज बोल। तो मज़ा आ गया पूरा। और लास्ट में क्या करना चाहेगा? हैं? वीडियो बनाएगा? ठीक है, तेरा भी चैनल बनवाएंगे लास्ट में, आई मीन फ्यूचर में। तो आ जा। तो भाइयों आपको वीडियो कैसी लगी आप कमेंट में बता सकते हैं। वीडियो देखने का आपका धन्यवाद, थैंक यू सो मच। और आपको एक बार लास्ट में प्लेटिना और दिखा देता हूँ। ये देखो आप प्लेटिना, इसको जल्दी ठीक कराएंगे। सो वीडियो देख कैसी लगी आपको कमेंट में बता सकते हैं। वीडियो देखने का आपका धन्यवाद, थैंक यू सो मच।